का देखिए, आजकल सर्दी का मौसम चल रहा है, जिसमें लोगों को बहुत मौसम की वजह से सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी अनेकों प्रकार की जो है दिक्कत देखने को मिल रही। तो जैसे किसी को सर्दी है, उसकी वजह से खांसी आ रहा है, तो एक्यूप्रेशर द्वारा उसको ठीक किया जा सकता है। उसका पॉइंट ये है, देखिए यहाँ आप दबा सकते हैं, पेन होगा, पेन से आप दबा सकते हैं, हाथ से भी दबा सकते हैं, लेकिन पेन से ज़्यादा दबाव देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे आप दबा कर इसको ठीक कर सकते हैं।